अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड, फिर से आप लोगों को और एक नए वीडियो पे स्वागत है। सो फ्रेंड, आज जो है मैं मस्जिद का बहुत ही कमाल का डिज़ाइन है, आप लोग देख सकते हो। और इस डिज़ाइन को देख के आप लोग सीख के कर सकते हो इस डिज़ाइन को। तो वीडियो को कंप्लीट वॉच करना, और आप लोग अगर मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि दोस्तों मैं इसी तरीके का वीडियो रेगुलर लेके आते रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं।